दोस्तों, अगर आप अपने रूम में ऐसा माहौल चाहते हो जो एकदम रिलैक्सिंग, सुकून भरा और देखने में खूबसूरत लगे, तो ये अम्ब्रेला अरोमा थेरेपी ह्यूमिडिफायर आपको जरूर पसंद आएगा। मशीन असली बारिश जैसे वाटर ड्रॉप इफेक्ट बनाती है। ऊपर से छतरी जैसी डिजाइन और नीचे गिरती बूंदें इसे और भी मैजिकल बनाती हैं। इसके अंदर कलर चेंजिंग LED लाइट्स हैं जो कमरे की वाइब को पूरी तरह बदल देती हैं। और अगर आप एसेंशियल ऑनाइल डालते हो तो पूरा रूम फ्रेग्रेंस से भर जाता है। नींद, मूड और रिलैक्सेशन तीनों के लिए परफेक्ट। नॉइज बहुत कम, पानी की धुंध स्मूथ और पूरा लुक एकदम शो पीस जैसा। मार्केट में ऐसा डिजाइनर ह्यूमिडिफायर बहुत महंगा मिलता है, लेकिन आपको ये काफी कम दाम में मिलेगा। इस प्रोडक्ट का लिंक मेरे टेलीग्राम चैनल में है और टेलीग्राम का लिंक मेरे YouTube और Instagram के बायो में दिया हुआ है।